व्हाट्सएप गाइस, कैसे हैं आप लोग। आज हम लोग खेल रहे हैं फरारी। कैसे हैं आप? आज बहुत दिन के बाद हम लोग गेम खेल रहे हैं। एक नया गेम किए हैं, एक्साइट कार ड्राइविंग। इसमें मेरी फरारी है, देख सकते हैं। हमारे पास बहुत सारी GTR है, बहुत सारी कार है मेरे पास। एक्सट्रा मेरे भाई भी पढ़ रहा है। आपको क्या लगता है? देखोगे कैसा? निकल ये गेम आप भी खेल सकते हैं। गेम खोलिए, अपना कार खोलिए, क्या चलाइए। आजा लाइक सब्सक्राइब करिएगा। आपको लास्ट में मैं पूरी कलेक्शन दिखाऊंगा कार की। बहुत अच्छा है कार। एक महीना लग गया इसको कार को खोलने में। 6 किलोमीटर 8 किलोमीटर पे पक्का मेरा 20 लाख चला गया होगा। ये सामान मैं आपको दिखाता हूँ और मेरे सब कार भाई शुरू से ये देख सकते हैं। मेरी पहली कार, ये दूसरी कार, ये तीसरी कार, ये चौथी कार, ये पांचवी कार, 6 7 8 9 और GTR, फिर न्यू GTR। ये मेरा भाई का कार है फेवरेट। फिर ये जो खोला तो इससे खुशी हुई थी। इसके बाद ये खोला भाई। ये हमारी